Yauchar means alkali obtained from burning and filtration of whole barley plant. यौछार की तासीर गर्म होती है, स्रोतो अवरोध नाशक यानी ओपनिंग ऑफ ब्लॉक माइक्रो चैनल्स में हेल्पफुल है। आधे से 1 ग्राम यौछार पाउडर विथ पंचकोल पाउडर, पिपली पाउडर या हर्रे पाउडर या शुगर कैंडी के साथ लेने पर एसिडिटी, ब्लोटिंग, एब्डोमेन पेन, कफ एंड अस्थमा जैसी कंडीशंस में हेल्पफुल है। समर सीजन में पेशाब में जलन होने पर यौछार चूर्ण आधे से 1 ग्राम मिश्री पाउडर में मिलाकर लेने से आराम मिलता है। इसके अलावा यौछार चूर्ण स्प्लीन एंड लिवर एनलार्जमेंट की कंडीशन में भी हेल्पफुल है।